नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कृष्ण प्रताप सिंह है और मैं आपके सामने लेके आऊँ आपका फार्मासिस्ट चैनल। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, ये जो देख रहे हैं ये कफ सिरप, मैं उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। ये देखिए, ये कफ सिरप आस्था काइंड एलिस के नाम से हैं। इसके अंदर जो कंटेंट है देखिए, आप दिख रहा है लिवोसल्बुटामॉल, सल्बेनॉल, बॉक्सिल और ग्लिनिफिनेस एक्सपेक्टोरेंट। ये कोका फ्लेवर में है और ये फर्स्ट ऑफ ऑल तो एक शुगर फ्री है। और देखिए, मेरे पास जो है ये नॉट फॉर सेल वाली है, फिजिशियन सिंपल नॉट फॉर सेल वाली है। बट इसका यूज़ कहाँ करना है, और ये कफ सिरप है तो इसे शेक वेल बिफोर यूज़ करना है। और इसका इस्तेमाल अब मैं बता रहा हूँ कि इसका इस्तेमाल कैसे करना है और कहाँ करना है। इसका इस्तेमाल जैसे कि गीली खांसी होती है उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है।